मैं अपना बाइक धोने आया था और आप देख सकते हो ये बाइक वॉश हो रहा है। मैं आपको बताऊँ कितने इट इज़ सो ब्यूटीफुली डन। मैंने वीडियोस लिए हैं, ये भी मैं अपलोड कर दूँगा। ये जो तो एक ये लड़का है और एक वो लड़का है, इसका काम है धोना। फिर मैं इसको पॉलिश भी करूँगा एट अ वेरी चीप कॉस्ट ऑफ 150 रुपीज़ ओनली, 150 रुपीज़। मैं ये जेल इन में है, दिस इज़ इन जेल इन। ये आपका रेट कार्ड वगैरह है जो मैं आपको बता दूँगा। वेस्ट मिलन नगर जेल है, डिब्रूगढ़ असम। रेट कार्ड के साथ मैं अपलोड कर दूँगा, आप लोग चेक कर लीजिएगा। और सो ब्यूटीफुली डन। ये बाइक जो है ये नागालैंड से आया हुआ था ये बाइक, तो बिल्कुल कीचड़ था। लेकिन अब अगर हम देखेंगे बाइक को, इट्स कम्प्लीटली एन ब्रांड न्यू वन। কেনেকৈ ধৰা বনো এইটো যে चलो फिर बाइक बन गया है एंड माई बाइक इज लुकिंग एज सेक्सी एज इट वाज बिफोर। सी completely a brand new bike. So ये मेरा first experience था, it was amazing. So whosoever stays in Dibrugarh, please come here and get your vehicles washed and cleaned and polished. First experience amazing, so you guys can try this out. I know the owner, we stay in the same neighborhood and I know him from before as well, but this is my first experience here. So आप लोग आइएगा, experience करिएगा। मैं तो हो गया, मैं पैसे देता हूँ और घर निकलता हूँ। Till then, you guys take care, stay safe, ride safe, and